हेलो दोस्तों, देसी नुस्खा चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको सर्दी खांसी में पीने वाला काढ़ा बताने जा रही हूँ, जो कि इस तरह है। ये देखिए, हमने अदरक ले ली है, 2 से ढाई इंच का टुकड़ा। हमने इसको अच्छी तरह छील कर कूट लिया है। ये देखिए, हमने थोड़े से गुड़ ले लिए हैं। ये देखिए, हमने तुलसी के पत्ते ले लिए हैं और 1 चम्मच के लगभग हमने अजवाइन ली है और आधे चम्मच के लगभग हमने लौंग ली है और दो पीस हमने इलायची ले लिया है। और 1 से 1.5 गिलास पानी में, ये देखिए, डेढ़ गिलास पानी में हम तुलसी के पत्ते को डालेंगे। कम से कम 15 से इतने सारे पत्तों को डाल देंगे। और हम इसमें अदरक डालेंगे, जो हमने कूट के रखी हुई है। और मैं इसमें अजवाइन डालूंगी, जो हमने लिया है, और लौंग डालेंगे हम। और इलायची देख रहे हैं, हम इलायची डाल रहे हैं। हमने 2 इलायची डाल दी है और आधा टीस्पून हम इसमें टर्मरिक पाउडर, हल्दी डालेंगे। ये देखिए, ये देखिए आधा टीस्पून हमने इसमें हल्दी डाली हुई है। और स्वाद अनुसार जितना आप मीठा पसंद करते हैं, गुड़ या शक्कर डाल सकते हैं, या फिर अगर आप डायबिटिक हैं तो आप शुगर फ्री ले सकते हैं। अब हम स्टोव को ऑन कर लेंगे। और इसको अच्छी तरह बॉयल होने देंगे। जब ये बॉयल होते होते एकदम उबलते उबलते आधा हो जाएगा, तब हम इसको छान करके गरम गरम 2 से 3 बार पिएंगे। दिन भर में 2 से 3 बार लेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये अच्छी तरह बॉयल हो चुकी है, एकदम खूब अच्छी तरह गाढ़ी हो चुकी है। ये कम से कम 1 गिलास 1.5 गिलास हमने डाला था पानी, ये 1 गिलास बचा है पानी। अब मैं इसको छान लूँगी और स्टोव को बंद कर दूँगी। ये दोस्तों पीने में तो थोड़ा कड़वा, थोड़ा वो होता है, लेकिन ये स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक है। इसको हम खांसी और सर्दी में 2 से 3 बार दिन में लेंगे तो बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये देखिए, ये हर्बल टी एकदम तैयार है, बहुत ही मतलब अच्छी है। और दोस्तों, इससे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। कफ़ एकदम बनता नहीं है और एक खांसी बंद हो जाती है। सर्दी में 2 से 3 दिन में पीने से रिलैक्स हो जाता है सर्दी खांसी में। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। आप मेरे चैनल को देखिए और सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद।